jungle. द्वारा वह भूमि पूजन कर इस कार्यक्रम का यथावत बीच में राइट्स के अवधेश जी है, आपसे अनुरोध है कि मंचासीन DRUCC आदरणीय अवधेश पांडे जी को, DRUCC आदरणीय ओम प्रकाश सिंह जी को और महानगर अध्यक्ष आदरणीय कमलेश श्रीवास्तव जी का बैच लगाकर अभिनंदन करने का कष्ट करें। आदरणीय अवधेश जी भैया सामने तक थोड़ी हमारे बीच में राइट्स के प्रबंधक जो मंचासीन ZRUCC मेंबर आदरणीय अवधेश पांडे जी का, DRUCC मेंबर आदरणीय ओम प्रकाश सिंह जी का और आदरणीय महानगर अध्यक्ष काम हो गया, चलो निकल इधर चले जाओ इधर। भैया यो नीचे रखो भैया, यो जाओ तू ही तार के रख लो, नहीं भारी है और ये निकला गया यो उतार दो। जो रेलवे की सहयोगी कार्यदायी संस्था है राइट्स, मैं आपसे आग्रह करता हूं कि आप अयोध्या महानगर के प्रथम अध्यक्ष आदरणीय कमलेश श्रीवास्तव जी का भैया इधर देखिए, मेंबर आदरणीय अवधेश पांडे जी बादल जी मंच पर हैं, आपका भी कुछ भेंट कर स्वागत करने का कष्ट करें। और इसी क्रम में हमारे बीच में कार्यदायी संस्था राइट्स के प्रबंधक राजेश जी मौजूद हैं। मैं आपसे आग्रह करता हूं
पुनर्निर्माण इसका किया जा रहा है, लागत कितनी है, इसमें क्या व्यवस्थाएं रहेंगी और कितने ट्रैक होंगे? अयोध्या स्टेशन बन रहा है और बहुत ही सुंदर स्टेशन बनने वाला है। इसकी लागत लगभग 107 करोड़ रुपया भी है और आवश्यकता होगी तो और भी पैसा मिलेगा। यह इस देश का, दुनिया का सुंदर स्टेशन बने, यह माननीय प्रधानमंत्री जी भी चाहते हैं, माननीय मुख्यमंत्री भी चाहते हैं, अयोध्यावासी भी चाहते हैं। ठीक है, क्या क्या सुविधाएं यहाँ पर हैं? यहाँ सारी सुविधाएं मिलेंगी, कोई ऐसी सुविधा नहीं जो यहाँ पर न मिले। किस तरीके से आभास होगा कि अयोध्या रेलवे स्टेशन होगा, क्या खासियत होगी? अब उसमें आप जब देखिएगा तो खासियत दिखाई पड़ेगी। दूसरी बात यह है कि एक रामायण दर्शन ट्रेन आज 2 बजे दिल्ली से चलेगी, प्रातः काल 4 बजे अयोध्या में उसका स्वागत होगा और कल सायंकाल 5 बजे यहाँ से वह फिर से प्रारंभ होगी। प्रभु श्री राम जिन जिन स्थानों पर गए थे वहाँ ट्रेन जो है उन स्थानों पर जाएगी। अयोध्या स्टेशन पर श्रद्धालुओं को रुकने की कितनी संख्या में ठहरने की व्यवस्था रहेगी? एक स्टेशन पर पर्यटकों के लिए क्या व्यवस्था रहेगी यहाँ पर? अयोध्या स्टेशन पूरे परिसर में एक साथ 50,000 लोग रुक सकते हैं, इस प्रकार की व्यवस्था की।